बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा नाम आमिर गुल है। हम मानसेरा से ताल्लुक़ रखते हैं और हम आए हैं आमिर शहजाद के पास और हमने इलाज करवाया है, समुंदरी से भी करवाया है और फैसलाबाद से भी करवाया है और कोटली आज़ाद कश्मीर से भी करवाया है और उनका सब कोई फ़ायदा नहीं हुआ है हमको। ये मेरी वाइफ है और मैं अभी आमिर शहजाद के पास लेके आया हूँ। हम इनका जो पेज है उससे हमने खोला है और हम उसकी वजह से देखकर आप इधर आए हैं और इंशाल्लाह ये अभी बेहतर है और तकरीबन 90% बेहतर हो गई है और इंशाल्लाह ये अच्छा इलाज है और दवाई का कोई फ़ायदा नहीं है। हम तकरीबन 1.5-2 लाख रुपए हमने ख़र्चा किए। 1 साल से इनको तकलीफ़ है और अभी इंशाल्लाह अभी इधर कोई बेहतर हो गया और तकरीबन 90% बेहतर हो गया। और आमिर शहजाद साहब को अब बहुत अच्छी ज़िंदगी अता फरमाए और ये बहुत अच्छे इंसान हैं और अच्छे डॉक्टर हैं और हमका बहुत लिहाज खातिर भी किया है और हमको इन्हीं जो दवाई जो लेना है ये जो है ये फजूल है और ये जो काम है ना ये सही है और इंशाल्लाह इससे बेहतर हो जाएगा। शुक्रिया, बहुत मेहरबानी।